हेलो दोस्तों, हिंदू टिप्स चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूं। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूं यूपी स्टाइल हरा मटर का निमोना। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूं कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बगल में जो घंटी है उसे भी आप दबाएँ ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल सके। दोस्तों, रेसिपी बनाना अब मैं शुरू करती हूँ। तो रेसिपी बनाने के लिए हमने लिया है 500 ग्राम हरा मटर, एक बड़े साइज का टमाटर। ये भी हरा टमाटर है क्योंकि इस निमोना में हरा टमाटर डालने से उसका स्वाद बहुत ही अच्छा होता है, इसलिए हमने हरा टमाटर का इस्तेमाल किया है। और टमाटर को हमने बिल्कुल इस तरह से लंबे शेप में इसको हमने काट लिया है। 4 हरा मिर्च और 2 लाल मिर्च, 6-7 लहसुन की कली, 1 इंच अदरक का टुकड़ा, नमक, हल्दी पाउडर, जीरा और सरसों का तेल। रेसिपी बनाने के लिए सबसे पहले जो हमने हरा मटर लिया है, हरा मटर को हम छील लेंगे। तो इसमें से हम ये जो पका हुआ हरा मटर है जो सफ़ेद दिख रहा है, ऐसा हरा मटर हम नहीं छीलेंगे। ये जो बिल्कुल हरा है, जो जिसका दाना बिल्कुल नरम है, इसे हम छील लेंगे। इस तरह से हमें इसको छीलकर इसका दाना, इस तरह से हमें सारे मटर को छील लेना है। इस तरह से हम छीलेंगे। हमने सारे मटर को छीलकर इसका छिलका निकाल लिया है। मटर हमारा बिल्कुल तैयार है। तो इसका हम छिलका निकालेंगे। तो छिलका निकालने के लिए हमें सिलबट्टे पर इसको दरदरा हमें पीसना होगा। मटर को हमने दरदरा पीसने के लिए हमने सिलबट्टे को धोकर साफ कर लिया है। तो इस तरह से हमें इसको दरदरा पीस लेना है। इस तरह से हम दरदरा करेंगे। अब आप देख सकते हैं, इस तरह से हमें सारे मटर को दरदरा पीसकर इसे हमें उठा लेना है। तो इस तरह से हमने इसको दरदरा पीस लिया है। अब इसके छिलके को हम निकालेंगे। तो इसके लिए हम इसमें डालेंगे पानी। तो इस तरह से हमें इसमें पानी डाल लेना है और इसका छिलका ऊपर आ जाएगा। इसको हाथ से थोड़ा मिलाते रहें इस तरह से। अब इसका छिलका ऊपर आ चुका है। तो इसको इस तरह से हम छिलके को छानकर निकाल लेंगे। इस तरह से हमें सारे छिलके को निकाल लेना है। इसका छिलका बहुत ही आसानी से निकल जाता है। तो इसी तरह से हम सारे छिलके को निकाल लेंगे। और जो इसका पानी है, इसके पानी को हम छानकर रख लेंगे ताकि हम बाद में इसका इस्तेमाल कर सकें। इस तरह से हमें इसके पानी को निकाल लेना है। इस तरह से हमने सारे छिलके को निकालकर इसको हमने तैयार कर लिया है। इसके छिलके को निकालकर निमोना बनाने से इसका स्वाद बहुत ही अच्छा होता है और ये नुकसान भी नहीं करता है। कुछ लोग छिलके सहित इसको पीसकर बना देते हैं, लेकिन इस तरह से ये बहुत ही नुकसानदायक भी हो सकता है। अब इसको हम पीसकर तैयार करेंगे। अदरक और लहसुन लिया है, इसको भी हम पीस लेंगे। इस तरह से हमने मटर को पीसकर तैयार कर लिया है। निमोना को बनाने के लिए हमने गैस को ऑन करके कढ़ाई रख लिया है। कढ़ाई हमारी गर्म हो चुकी है। तो इसमें हम डालेंगे सरसों का तेल। 2 बड़ा चम्मच तेल डालना है। तेल हमारा गर्म हो चुका है तो इसमें डाल दें 2 लाल मिर्च। अब साथ में डालें आधा चम्मच जीरा। जीरा को थोड़ा सा भून लें। उसके बाद डालें टमाटर। अब साथ में डाल दें नमक ताकि टमाटर हमारी जल्दी गल सके। थोड़ा सा इसको चला लें। और जो हमने हरा मिर्च का पेस्ट तैयार किया है उसे अब डाल दें इसमें। आधा चम्मच डाल दें हल्दी पाउडर। इसको थोड़ा चला लें। इसमें हमें और कोई भी मसाले नहीं डालने हैं क्योंकि मसाले से इसका स्वाद खराब हो जाता है। इसलिए हमें हरा मिर्च और अदरक लहसुन का ही पेस्ट का ही इस्तेमाल करना है। और हमने थोड़ा सा मटर बचा लिया था इसमें, तो इस मटर को हम इसमें डाल देंगे। इसे 5 मिनट
के लिए इसे ढक दें ताकि टमाटर और मटर थोड़ा जल्दी गल सके। इसको बीच बीच में चलाते रहें। इस तरह से हमें बीच बीच में चलाते रहना है और इसे ढक दें। अब 5 मिनट हो चुका है तो इसको हम चला लेते हैं। अब मटर भी हमारा नरम हो चुका है और टमाटर भी गल चुका है। तो अब इसको हम डाल देंगे। अब इसको थोड़ा चला लें और चलाने के बाद से इसको हम 2 मिनट तक भूनेंगे। इसे हमें बराबर चलाते रहना है ताकि ये नीचे से जले नहीं। अब 2 मिनट हो चुका है तो जो पानी हमने बचाकर निकाल कर रखा था, पानी को हम इसमें डाल देंगे। आप पानी अपने अनुसार डाल सकते हैं, गाढ़ा या पतला आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। तो इस तरह से हमें पानी अपने हिसाब से डालना है। अब इसे ढक दें और 10 मिनट तक इसे पकाएं। अब 10 मिनट हो चुका है तो अब इसको हम चेक कर लेते हैं। तो ये हमारा निमोना बनकर तैयार हो चुका है। तो अब हम गैस को ऑफ करेंगे। गैस को ऑफ करने के बाद इसमें हम डालेंगे हरा धनिया और इसको हम थोड़ा चला लेंगे। दोस्तों अब आप देख सकते हैं ये हमारा यूपी स्टाइल है। यह तो इसे आप चावल के साथ खाएं या रोटी के साथ खाएं। चावल के साथ तो और भी स्वादिष्ट लगता है। तो दोस्तों अगर आप इस तरीके से ये निमोना बनाएंगे तो ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा। तो दोस्तों आज की ये रेसिपी कैसी लगी आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर बिल्कुल नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगले वीडियो में मैं फिर आऊँगी एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।